भूमिपुत्र सीरीज के अंदर 6 साल की वारंटी के साथ साथ कंपनी ने भाई साहब इस ट्रैक्टर में 50 एचपी रेंज के अंदर साइड शिफ्ट गियरबॉक्स लॉन्च किया हुआ है। और भाई साहब आपको डबल डिस्ट्रीब्यूटर वॉल्व जैसे फीचर्स भी देखने को मिल जाते हैं। और भाई साहब यहाँ पे अपन बात करें रेंज लीवर में लो हाई, और इस तरफ भैया कार जैसा लीवर आपको देखने को मिलेगा 1 2 3 4 और रिवर्स के साथ। भाई साहब इस ट्रैक्टर में आपको डिफरेंशियल लॉक जैसे फीचर्स भी देखने को मिलते हैं, जो कि नॉर्मली 50 एचपी ट्रैक्टर में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। साथ में अपन बात करें ये जो इंजन इसमें लगाया गया है, ये डीएल इंजन लगाया गया है, मतलब डीजल लवर टाइप कह सकते हैं आप इसको, क्योंकि ये डीजल खपत बहुत कम करता है। और भाई साहब ये 4 सिलेंडर का इंजन है, डीएल सीरीज का ये इंजन इसमें लगाया गया है। तो भाई साहब ये ट्रैक्टर महिंद्रा का 585 DI XP प्लस है, जो कि 2024 के अंदर लॉन्च हुआ है। वीडियो जानकारी अच्छी लगी हो तो फॉलो मारो।